पक्षियों के कुछ डर्टी फैक्ट जो 99% लोग नहीं जानते। नंबर 1, बर्ड ऑफ पैराडाइज एक ऐसा पक्षी है जो फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए उसके चारों तरफ घंटों तक डांस करता रहता है। मेल बर्ड तब तक डांस करता रहता है जब तक फीमेल बर्ड उससे इम्प्रेस न हो जाए। नंबर 2, जावली बर्ड। यह बर्ड अपने पंखों को फैला करके फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए कूद कूद करके डांस करता रहता है। इस बर्ड का डांस पूरी दुनिया में फेमस है। माइकल जैक्सन यही डांस करते थे, जिसे जावली डांस के नाम से जाना जाता है। अमेरिका में यही डांस किया जाता है। इस बर्ड का डांस पूरी दुनिया में फेमस है। अफ्रीका वाले इसी बर्ड की डांस को देख करके जावली डांस करते हैं। नंबर 3, मोर। इसमें केवल मेल के पास ही सुनहरे रंग बिरंगे पंख पाए जाते हैं जो फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए उसके चारों तरफ डांस करता है और उसे इम्प्रेस करता है। नंबर 4, कुछ लोग कहते हैं कि फीमेल बर्ड मेल बर्ड की बीज को खा करके गर्भवती हो जाती है। क्या यह सही है? कमेंट करके जरूर बताएं।